तैयारी हो चुकी है कि जो मानक है हमारे यहाँ दवाओं का, खाने का, ईटेबल है, ईटेबल है, अडल्ट्रेशन होता है। और जो डिपार्टमेंट्स हैं बड़े ढीले ढाले हैं, अगर कभी पकड़ में आए भी तो सजा देने में बड़ा समय लगता है। यूरोप अमेरिका का मानक देखा जाए तो फौरन पनिशमेंट दिया जाता, किसी की हिम्मत नहीं है। तो जो कफ सिरप बनाने का जो फार्मूला है, जो उसके मापदंड है, अगर उसमें वायलेशन है तो मैन्युफैक्चरर्स को कड़ी सजा दी जानी चाहिए। जान से किसी के जान के साथ में नहीं खेला जा सकता। मसाले हैं, उस मसाले में कई बार मिट्टी डाला जाता है, आटे में भी कई तरह से, चावल में भी कई तरीके से। तो दवा के ही क्षेत्र में नहीं, कफ सिरप के क्षेत्र में नहीं, अडल्ट्रेशन है तो उसमें मिलावट होगी, या तो कोई ऐसा रॉ मटेरियल या इनपुट डाला जा रहा होगा जो सस्ता होगा, मानक से नीचे होगा। सर का फैसला जो है वो मानना होगा। अब ऐसे लोग डिप्टी सीएम हों जो मूर्ख हों तो इन मूर्खों का क्या कहा जा सकता है। तो बीजेपी को इनके खिलाफ में कार्रवाई करना चाहिए। तो ये मूर्ख डिप्टी चीफ मिनिस्टर है। सर बिहार में चुनाव हो तो जो बुर्का पहनकर महिलाएं आती हैं उनका ठीक से पहचान हो, अब ये एक राजनीतिक रूप लेता हुआ नजर आ रहा है। नहीं, जब पोलिंग ऑफिसर को लगता है कि चिन्हित करना है, शिनाख्त करना है तो करता है, ऐसी बात नहीं है। बिना वजह मामले को तोल दिया जा रहा है, ऐसा कम्युनलाइज किया जा रहा है, ऐसा है नहीं। पोलिंग ऑफिसर को पूरा पावर है। पीएम ने कल हमला बात कर दिया, साथ ही उन्होंने कर्पूरी ठाकुर को लेकर सराहा और कहा कि कुछ लोग जननायक का पद चोरी करना चाह रहे हैं, राहुल गांधी का तंज। मुझे शर्म आनी चाहिए प्राइम मिनिस्टर को। 20 साल से सरकार उनकी है, 20 साल से तो नए सिरे से कोई चीज खड़ी की जा सकती है। तो 20 साल से ये क्या कर रहे हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा जब मांगा था नीतीश कुमार जी ने तो प्राइम मिनिस्टर ने क्यों नहीं दिया था। ये 20 साल कम होते हैं। अब कोई नैतिकता तो है नहीं प्रधानमंत्री को, अपने काम के बल पर तो प्राइम मिनिस्टर है नहीं। वो पीछे की बातों को गाली देते हुए या पीछे की आलोचना के आधार पर कब तक प्राइम मिनिस्टर बने रहेंगे। की जा रही है कि छठ पूजा के बाद एक ही फेज में जो है मतदान हो बिहार के अंदर। नहीं, ऐसा है कि एक फेज में तो नहीं होना चाहिए, 2 फेज में, और छठ के पूजा के तुरंत बाद होना चाहिए। वजह क्या है कि लोग जो काम काज करने जाते हैं, लौट के आते हैं छठ पूजा के समय में, तो कम से कम 2 फेज में तो होना ही चाहिए चुनाव। करते हैं कि बिहार के चुनाव जो है वो फेयर हो। उम्मीद तो है, अब कोशिश तो है। अब 3,66,000 जो वोट डिलीट हुए हैं फाइनल ड्राफ्ट से, किस आधार पर डिलीट हुए, इसका कारण तो देना पड़ेगा। अभी भी तमाम त्रुटियों से भरा पड़ा हुआ है। जमुई में एक ही घर पर 247 वोट मिले, पूर्णिया में 68,000 वोट काटे गए, जबकि पिछले बार जीत का फासला 30,000 ही था। तो जल्दी जल्दी में जो इलेक्शन करीब है, SIR भी बहुत जल्दी में किया गया, जो कि कभी होता नहीं। तो घपला होने के तो पूरे संदेह है, और इलेक्शन कमीशन का जो नियत है वो तो ठीक है नहीं। अब लोग विजिलेंट रहने चाहिए। BLO जाके अब वेरीफाई करें जो फाइनल ड्राफ्ट आया है, तो BLO ईमानदारी से जाकर के वेरीफाई करें। अभी भी बहुत त्रुटियां हैं इस फाइनल ड्राफ्ट में भी। NCRB की रिपोर्ट आई सर, मेडिकल कॉलेज में जो घटना हुई, उनके जो परिजन हैं उन्होंने इस रिपोर्ट से वो सहमत नहीं है। उन्होंने कहा उनकी सहमति और ना सहमति से कोई बड़ी होता नहीं है, वो स्टैंडर्ड होता है एक सर्वे का। तो उसमें कोई घटना अपवाद के तौर पर हो सकती है, दिल्ली में भी हो सकती है, कहीं भी हो सकती है।
लेकिन ये बात ठीक है कि दिल्ली से बेटर माहौल है, मैंने खुद देखा है वहाँ पर, तो एक आदमी के कहने से नहीं हो सकता। सर, चीनी मामलों के जानकार हैं, हुआ जो कि चीन का सैटेलाइट था और उससे पाकिस्तान फोन किए जा रहे हैं। अब वो सरकार इसके पर संज्ञान ले। जो सरकार पहले चाइना गलवान के समय में तो मोदी जी ने माना भी नहीं था कि चीनी सेना इधर आई है। अब मोदी जी और उनके जो काबिल फॉरेन मिनिस्टर हैं वो इस पर संज्ञान ले। जो चीन का एक्सपर्ट ने कहा है